अल्लाह भाई देखो इतना प्यारा व्यू है। बहुत प्यारा माशाल्लाह। कुछ है नहीं लेकिन इसमें इतना प्यारा सा व्यू है कि कुछ नहीं। और एक चीज़ अच्छा है कि ट्रैफिक का यहाँ कोई टेंशन नहीं है, एकदम फ्री रोड है एकदम। फ्री रोड है। ये हम्माम समझ में तो आ ही गया होगा बोर्ड देख कर। वैसे भी अच्छा है, व्यू ठीक है, सब ठीक है। छोटा छोटा बनाना सीखा है। ये भी शांत है, हवा नहीं है ना, इतना प्यारा लग रहा है इसी के लिए। हवा रहती तो ज़्यादा झम होता तो फिर ऐसा नहीं दिखता था, शॉर्ट हो जाता। ऊपर लाइट है और वो तीन सुनो कि सूरज डूब चुका है। वो लाइट है लेकिन देखने में ऐसा लग रहा है कि सूरज है। आसमानी खूबसूरती, लाल पर्पल ब्लू, बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत प्यारा।